हेलो दोस्तों, नमस्कार। फॉर सेल ऑफर में आप सबका स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में जिसका नाम है रांची नेटवर्क टू। तो मेरे इस चैनल के जरिए जो भी बिकाऊ जमीन होता है उसकी जानकारी दी जाती है। तो चलिए जानते हैं कौन सी जमीन बिकाऊ है। तो जैसा कि आप ये जो स्क्रीन पर जमीन देख रहे हैं, ये जमीन बिकाऊ है और इसका लोकेशन है और मांझी चिड़ियाघर के पास में बिकाऊ जमीन उपलब्ध है। इस जमीन के 3 साइड में रोड है। 15 डिसमिल बिकाऊ जमीन मौजूद है। प्लॉट का एरिया 15 है, लंबाई 118, चौड़ाई 64। इस जमीन का कीमत है पर डिसमिल 3,60,000 पर उपलब्ध है। इसी तरह अगर आप अपना कोई जमीन बेचना चाहते हैं और उसका विज्ञापन कराना चाहते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पर जो नंबर आ रहा है उस पर संपर्क कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।